काफ़ी मैसेज मेरे पास में आए हैं, खा के खांसी हो गई है, इतना मीठा खा लिया और इतना नारियल पानी पी लिया, स्वास्थ्य के लिए बड़ी दिक्कत है। तो मैं आपको निवेदन करूंगा, आप घबराइए मत। रात्रि को 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच फिटकिरी बारीकी से पीस कर तवे पर भूंज करके और उसे आप चाट लें। ऊपर से पानी पीना नहीं है। फिर रात्रि को सोते समय आपको करना है, 3 बार कर लीजिएगा। आप देखोगे खांसी से आपको एकदम बिल्कुल मुक्ति मिल जाएगी और बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए लाभ हो जाएगा, बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। तो ये आप कर सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को राम राम।